एम्बिग्युअस वर्डिंग वाला एक रेजोल्यूशन आता है। इज दिस व्हाट पीपल ऑफ कश्मीर हैड वोटेड फॉर? ये हिस्टोरिकल धोखा होगा, मैं आपको बता रहा हूं। एंड वी विल नॉट बी अ पार्टी टू फ्रॉड। दिस इज द रेजोल्यूशन। या ये लाएं और हम सपोर्ट करेंगे, हमें कोई क्रेडिट नहीं चाहिए, या ये हमें सपोर्ट करें। लेकिन 2019 के बाद ये हिस्ट्री नोट करेगी कि जो पहली असेंबली थी ये उनने दिया है, और जो गवर्नर एड्रेस था उसमें तो जिक्र ही नहीं है कहीं। और मैं स्पीकर साहब को कहना चाहता हूं कि ये देखिए कि वैली में बीजेपी, कांग्रेस और एनसी को मिलाकर 40-45% वोट आया है। 55% वोट तो उनके खिलाफ पड़ा है। हम बाय डिफॉल्ट उनके रिप्रेजेंटेटिव्स हैं। ही कैन नॉट इग्नोर अस। हमने एडजॉर्नमेंट नोटिस दी, बोला नहीं। इन्होंने रेजोल्यूशन लाया, बोला मैंने सुना ही नहीं। और हमने अमेंडमेंट्स के लिए दिया गवर्नर्स एड्रेस, कोई जिक्र ही नहीं है। सो लेट हिम नॉट प्ले अ पार्टिजन रोल। इस कुर्सी को अब शर्म नहीं आनी चाहिए कि ये स्पीकर की कुर्सी है। Sir, what was in this resolution? Do you want a separate resolution? We want a clear cut new resolution. अमेंडमेंट नहीं हो सकती है रेजोल्यूशन में, वो लॉक में नहीं है। ये नया रेजोल्यूशन लाए, ये वर्डिंग है जिसमें क्लियर कट हो कि हमें 370 वापस चाहिए, 35A वापस चाहिए स्टेट। और हम 5 अगस्त को रिजेक्ट नहीं, कंडेम करते हैं कि लोगों को घर में बंद रखा गया, टेलीफोन लाइनें काटी गई, बाप और बेटा बच्चे बात नहीं कर पाए जो बाहर थे, हमको जेल डाला गया, लोगों को जेल डाला गया, हमारे वर्कर्स को इलाहाबाद, आगरा लिया गया। इनके वर्कर्स को तो नहीं लिया, शायद इनको परेशानी नहीं होगी। डोंट दे डिजर्व अ कंडेमनेशन? वो डिजर्व नहीं करते हैं कंडेमनेशन। तो इसलिए ये फिक्स्ड मैच लग रहा है। इफ दे डोंट साइन ऑन अ रेजोल्यूशन, इफ दे डोंट ब्रिंग अ रेजोल्यूशन, देन इट इज अ ब्लडी फिक्स्ड मैच। सजाद साहब, जो कि जम्मू अगर देखेंगे, ये आपने भी अंदर उनको कहा, दिल से शायद ये भी चाहते हैं। नो, वो देखो यार, मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो। अब आप किसी पार्टी का मेंबर मत बोलो, सिंपल इस रेजोल्यूशन पर बात करो। वो रेजोल्यूशन हमने एक्सेप्ट किया, साइन किया, वो वीक है। हमें हजारों लोगों के फोन आए हैं कि ये क्या आपने किया है, ये उसके बारे में, और ये फिक्स मैच है। वो एक वीक रेजोल्यूशन लाते हैं, वो शोर करते हैं मजे में, वो दोनों शोर कर रहे हैं, उठ के चले जाते हैं। दिस कांट हैपन। दिस इज नॉट द रीजन दैट वी केम टू असेंबली। हम बच्चे नहीं हैं स्कूल के कि उछल कूद के। अब ये खुर्शीद साहब के साथ हमने लड़ा है, इनने हमारे खिलाफ लड़ा है, हमने इनके खिलाफ लड़ा है। लेकिन एज ए कश्मीरी जब मैंने देखा कि अकेले इन पर अटैक हो रहा था, मुझसे रहा नहीं गया। और तब जो नेशनल कॉन्फ्रेंस वाले मेंबर ये नाराबाजी कर, उनमें से एक आया कोई बचाने इसको। सब ढोंग है, सब ड्रामा है। और कल हमने सपोर्ट किया, और इनका एक स्पोक्स पर्सन सवेरे ट्विटर पर लिखता है कि ये एलाइज हैं बीजेपी के। अनफ ऑफ दिस नॉनसेंस। सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड, हमने आपको बोला ये रेजोल्यूशन है, इस पर साइन करके आप लाओ, हम आपके पीछे पीछे। लेकिन धोखा मत दो लोगों को कि हमने रेजोल्यूशन पास किया व्हेन देयर इज नथिंग हैज बीन पास। वी वांट क्लियर कट अनकंडीशनल rejection and condemnation of 5 August 2019 and a simple demand, give us pre जो 4 अगस्त को था, हमें वो दे दो बस।